रहते हैं भैया लोग को। बहुत गर्मी है, अब भगवान करें क्या होगा, बेईमान और धूर्त और ठग टाइप के पड़ोसी न मिले आए। अगर इनके दर्शन कर लियो महादेव का पूरा दिन जीव को नहीं मेर बचत रही। बाकी कैसे हो सब भाई, हर हर महादेव। नवरात्र की शुभकामनाएं भैया, जय माता दी।